बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम तो आप लोगों को पता ही है। अगर आपने पिछली वीडियो देखी है फिर मैं आपको लिख के बता देती हूँ इंग्लिश में। ये देखो अब है बी और अब है सी की तरह ई ई एच अभी कल हमने फोन के बारे में पढ़ा था। आज हम जल्दी करेंगे। आज हम सीरियस पढ़ेंगे। पहले बहुत मजाक हो गया, अब हम सीरियस पढ़ेंगे। ओके, अब कोई मजाक नहीं। प्लीज जो हंस रहे हैं ना वो हंसना बंद कर दे, फिर उन्हें भी हंसी आ जाएगी। ठीक है? ओके, अब देखा हमें करना है 5 1 2 3 4 5। देखा रिवीजन तो हो ही गई है। 5 कैसे लिखते हैं? आगे 5 लिखते हैं। पहले एक ऊपर लाइन निकाले, नीचे लाइन निकाले, हमारा हो गया 5 रेडी। 5 मीनिंग 5 चीजें। 5 जैसे मैंने आपको बताया था 1 2 3 4। अब ऐसे होता है 5 F I V 5 जैसे फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन, फोर्थ पोजीशन, ऐसे ही फिफ्थ पोजीशन लिखते हैं F I F T H फिफ्थ। अब ये इसकी पोजीशन है फिफ्थ मीनिंग। अब 5 डिस्क्राइब करते हैं F5TH फिफ्थ। अगर आपको मुश्किल हो रहा है लिखने में, ऐसे तो नहीं होगी, फिर भी आप ऐसे लिख सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं 5 को। ओके, और उर्दू में कहते हैं फिफ्थ को पांचवा। पहली फा, नून नून चेवा, नून चेवा अलिफ मुन्ना पांचवा। ओके, हमारा हो गया था पांचवा। इजी है। आप लोग देख रही होंगे मेरी नजर इधर उधर क्यों जा रही है। बताओ क्यों जा रही है? क्योंकि मेरा माइंड इधर उधर जा रहा है। रिडल टाइम। अब मैं आप लोगों को पिछली रिडल का जवाब देती हूँ। पिछली रिडल थी कि ना जो वो कौन सी चीज़ चलते चलते थक जाती है लेकिन उसकी गर्दन का तो दोबारा चलने लग जाती है। वो है पेंसिल शार्प। जब हम उसे लिखते रहते हैं थक जाती है, जब हम उसे क्या कहते हैं उसकी गर्दन काट देते हैं, मीन शॉप करते हैं, तो दोबारा चलने लग जाती है। कितनी इजी से पहेली थी, शायद आपको ना भी आई हो, शायद आई भी हो। अब मैं जवाब बता दिया आपका कि अब अगली पहेली क्या है। हर बादशाह का एक न एक महल होता है। वो कौन सा बादशाह है जिसका कोई महल ही नहीं? इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलना। आप करें मेरे फ्रेंड किट्टी कैसे करते हैं हर एक दोस्त से ऐसे करके, पहले ऐसे लेके आती हूँ, फिर ऐसे। ये ना समझना मैं आपसे यूं, मैं आपसे कभी भी नहीं होती कच्ची, बस आप मेरी वीडियो देखा करो। ओके